हेलो दोस्तों, प्रकाश मोबाइल में आपका स्वागत है। ये Redmi Note 8 है। इसका पावर बटन काम नहीं कर रहा है। ये देखिए, काम कर रहा है, ये काम नहीं कर रहा है। इसको चेंज करेंगे, ओपन कर लेंगे पहले। एक ग्लास का पैनल है, इसलिए आराम से ओपन करना है इसको। ग्लू कटिंग करके स्पीकर चालू है क्या? स्पीकर चालू है। रिकॉर्डिंग में है। काफ़ी हैवी ग्लू लगाया है, इसलिए थोड़ा ओपन करने में प्रॉब्लम हो रहा है। ये स्प्रे से थोड़ा ग्लू जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। ठीक है, बैटरी पूरा नहीं ना? तो साइड का ग्लू क्लीन कर लेंगे, इसको ओपन कर लेंगे, स्क्रू खोल लेंगे सब। निकाल लेंगे। इसको लॉकिंग कर लेंगे। ग्लू लगाने की वजह से टूट गया है लॉक, लेकिन चल जाएगा। बटन नया डाल देंगे, नया बटन है दोस्तों, डाल देंगे इसमें। टुकड़ा लगा देंगे इसमें। हो गया दोस्तों, इसको चालू कर लेंगे। नोकिया फोन रखता है क्या डब्बा वाला? अभी लेने का, अभी 2-4 दिन में पैक करेंगे इसका बैक पेन। चार्जर भी आता है साथ में उसके। ठीक है, यहाँ से लेके आओ। इसमें वो सांप वाला गेम है, इसमें नहीं आता। नहीं, सोच रहा 2 फोन है, इसको भी रखो, इसको भी यूज करो। इसको स्क्रू लगा देंगे, ग्लू लगा देंगे।
दोस्तों पीछे का बैक पैनल चिपका दिया है, ये बटन काम कर रहा है अभी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।